तो साउंड तो आप लोग सुन चुके हैं, जैसे कि देख सकते हैं हमारे पास आया है वर्कशॉप पे नया एक एक्टिवा 6G BS6 वेरिएंट। इसका जो है क्लास साइड से पूरा साउंड आ रहा है, गाड़ी रनिंग पे भी और गाड़ी ऐसे ठहरने पे भी आवाज़ हो रहा है। चलिए क्लास को खोल के देख लेते हैं। इसका जैसे देख सकते हैं गियर बॉक्स का जो क्लास साइड का जो क्लास 2 का जो मेन सबसे आवाज़ हो रहा है, गियर बॉक्स साइड से आवाज़ हो रहा है। चलिए पहले सबसे पहले क्लास 2 की निकाल के देख लेते हैं। पहले ऑयल जेल भी कट चुका है, देख सकते हैं। जो क्लच का जो मेन शेप है, शेप का जो बेरिंग है, बेरिंग खराब हो चुका है। पहले गियर बॉक्स का जो बेरिंग है, इसका बेरिंग का साथ पिनियन में कुछ गया होगा, उसको भी चेंज करना है। ऐसा कोई साउंड हो, साउंड में आप लोग बेशक पहले क्लच को पहले खोल के देख सकते हैं। उसके बाद गियर बॉक्स का